हेलो गाइस, मेरा नाम है गौतम कुमार। तो आज की इस वीडियो में बताएंगे कि साउंड इफेक्ट, ट्रेंडिंग के साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करते हैं। तो चलिए आपको मोबाइल की स्क्रीन लेके चलते हैं। गूगल पे गाइस इसको ओपन करने के बाद गाइस आपको देख सकते हैं, ये वाला आपको सर्च कर लेना, अच्छे से देख लेना। इसका बाद गाइस इसको ओपन कर लेना। इसका बाद गाइस आपको देख सकते हैं अच्छे तरह कि ये वाला आपको ओपन कर लेना, ठीक है। आपको आपको इस वाला ओपन कर लेना गाइस। देख सकते हैं इस वाला ओपन करने के बाद ओपन हो गया। इसका बाद गाइस यहाँ पर गाइस आपको देख सकते हैं कितना सारा ऑप्शन आ गया है इफेक्ट का। देख सकते हैं ये वाला सब है इफेक्ट है, ठीक है। आपको मर्जी जो डाउनलोड करना चाहते हैं, मान लो कि मैं ये वाला डाउनलोड करेंगे, देख सकते हैं। तो मान लो गाइस मैं अभी इस वाला डाउनलोड करेंगे, तो इस पे क्लिक करेंगे। आपको गाइस नीचे में क्लिक कर देना है, देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, देख सकते हैं यहाँ पर डाउनलोड MP3, इस पे क्लिक कर देना गाइस, आपको डाउनलोड हो जाएगा। लाइक फॉलो कर देना।